सभी दोस्तों को नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल ऑल DTH सॉल्यूशन पर। कल की ही वीडियो की बात करेंगे जिसके अंदर मैंने 3 कार्डों के अंदर अलग अलग फॉल्ट समझाए, जिसके अंदर मेन आईसी ख़राब का फॉल्ट मैंने आपको बताया और चेक भी करके दिखाया था टीवी स्क्रीन पर। अब ये तो मुझे नहीं पता कि भाई आपके पास ऐसा कोई फॉल्ट अभी तक आया या नहीं आया, या आपने इस तरह के फॉल्ट पे कोई वर्क किया या नहीं किया। कभी कभी क्या होता है कि हम समझा देते हैं लेकिन उसमें फॉल्ट कुछ और ही रह जाता है, और कभी कभी बिल्कुल सटीक एकदम फॉल्ट मिलता है। तो आज उसी ही वीडियो को कंटिन्यू करूंगा और आपको तीनों कार्डों के अंदर आईसी बदल के और चेक कराऊंगा कि किस तरीके से हमने चेक किया और किस फॉल्ट के लिए हमने आईसी को फॉल्टेड बताया, आईसी चेंज करने के लिए आपको सलाह भी दी, और ये भी कहा कि जब भी कभी इस तरह का फॉल्ट आपके पास आता है तो उस फॉल्ट को आप जब ओके करते हैं तो वीडियो पे वापस आके कमेंट्स बॉक्स में जवाब हमें ज़रूर दें। तो दोस्तों, वीडियो बिल्कुल पूरी देखें, कोई कहीं से भी उसको स्किप ना करें। आप ही के सामने अभी तीनों कार्ड ऐसे के ऐसे ही मेरे पास रखे हुए हैं, तीनों में आईसी चेंज करके उस फॉल्ट को आपको चेक कराऊंगा। तो चलिए देर ना करते चलते हैं अपनी वर्किंग टेबल पर और अपनी वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों, तीनों कार्डों को मैंने इसी तरह रखा हुआ है। पहले चेक करा दूं ये साउंड का, ये पिक्चर का और ये नो सिग्नल वाला। तो पहले इन तीनों की आईसी उतार लेते हैं, क्योंकि एक एक करके उतारेंगे वीडियो लंबी हो जाएगी। तो पहले तीनों की आईसी उतार लेते हैं और फिर एक एक करके आईसी लगाएंगे और चेक कराते हुए चलेंगे। तो दोस्तों, वीडियो बिल्कुल पूरी देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। ऑल DTH सॉल्यूशन आपका अपना चैनल है और आपको कुछ ना कुछ नॉलेजफुल वीडियो लेके आप लोगों के लिए आता रहता है। और जो भाई हमारे चैनल पर अभी तक नहीं जुड़े हैं या जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल कर लें। थोड़ा सा वक्त हमें भी लगता है आईसी उतारने में, क्योंकि हमने हीट जो अपनी हॉट एयर गन है उसकी हीट को कम किया हुआ है, जिससे कि हमारी हॉट गन का एलिमेंट भी ख़राब जल्दी से नहीं हो पाता और हमारा कोई प्रिंट भी नहीं जल पाता। बाकी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से एडजस्टमेंट करके रख सकते हैं। तो 2 कार्ड की आईसी हमने उतार ली है, तीसरे की उतार रहे हैं और एक एक करके सभी को कंटिन्यू करते चलेंगे। ये तीसरे कार्ड की भी हमारी आईसी उतर चुकी है। अब इसमें तीनों कार्डों की हमने आईसी उतार ली है। ये 2 अभी थोड़े गर्म है, तो पहले नो सिग्नल वाले की फॉल्ट को ओके करेंगे। और इसमें ये आईसी लगाएंगे। तो आईसी लगाने का वही तरीका, पहले पिनें साफ़ करें, पेस्ट लगा के सोल्डिंग आयरन से अच्छी तरीके से
पिनें साफ कर लें ताकि पिनों में कोई सोल्डर ना रह पाए। देखिए इस तरीके से। और देख भी लें कि कोई पिन आपस में चिपकी तो नहीं है, कहीं पे कोई सोल्डर तो नहीं है। और उसके बाद आईसी को एक बार रख के आराम से प्रेस कर लें ताकि उसकी पिनें बिल्कुल बराबर सीधे में आ जाएं। और कहीं कोई शॉर्टिंग है तो आप उसको बड़े आराम से पहले छुटा लें। कोई पिन अगर बैंड है तो उसको भी सीधा कर लें। उसके बाद कार्ड के ऊपर पेस्ट लगा के पहले आईसी की, जहां आईसी लगेगी वहां की भी पिनें साफ करें। और बड़े आराम से करें, माइंड फ्री रख के। इस तरह आईसी की डायरेक्शन को देख लें। आईसी पे एक तरफ डॉट बना होता है, उसी के हिसाब से पिनों को बिल्कुल सीधा मिला के और आराम से पहले थोड़ा सा सोल्डर करें जिससे आईसी रुक जाए। और सोल्डिंग बिल्कुल हल्के हाथ से करें। उससे होगा क्या कि ना तो आईसी की पिनें चिपकेंगी, ना ही एक दूसरे से बैंड होंगी, ना ही कोई शॉर्टिंग रह पाएगी। ये देखिए हमारी आईसी लग चुकी है। और अब फिनिशिंग करने से पहले फॉल्ट ओके कर लेते हैं, फिनिशिंग तो बाद में हो जाएगी। ये देखिए पैनल डिस्प्ले पे ऑन आ चुका है। और मैं टीवी और डिश एंटीना की वायर लगा देता हूं क्योंकि नो डिश का फॉल्ट था। तो ऑडियो की हमें इसमें चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ऑडियो वाले कार्ड पे ही चेक करेंगे। और अब टीवी की तरफ भी देखेंगे कि इसमें सिग्नल आ चुका है। तो ये नो सिग्नल के फॉल्ट पे हमने आईसी बदली थी। तो दोस्तों ये आईसी ख़राब निकला। जिस तरीके से हमने एनालॉग मीटर की सहायता से इसे चेक करके आपको दिखाया था। अब इस कार्ड को निकाल देंगे और इस नो सिग्नल वाली आईसी को भी इसी के साथ ही रख देंगे। और अब दूसरे कार्ड की बात करेंगे जिसके अंदर साउंड का फॉल्ट है। साउंड के लिए एसिस पे लिखा हुआ है, तो इसको रिपेयर करेंगे। इसमें पहले आईसी की पिनें साफ करेंगे कार्ड के अंदर से। उसके बाद फिर आईसी की पिनें साफ करके फिर इस पे आईसी बिठाएंगे। जल्दबाजी की कोई ज़रूरत नहीं है काम के दौरान, क्योंकि जल्दबाजी करेंगे तो काम उलझ जाता है, इसलिए आराम से करें। अब इसमें ये वाला आईसी लगाएंगे। अब आईसी की पिनें साफ करें पहले। कोई शॉर्टिंग हो तो ब्लेड वगैरह की सहायता से उसको छुटा लें
और इस तरह रख के अंगूठे से प्रेस करके बराबर कर लें। पिनें ऊंची नीची हो जाती हैं तो बराबर आ जाएंगी और हमें लगाने में आसानी हो जाएगी। शॉर्टिंग रह जाए तो थोड़ी पेस्ट्री यूज कर लें, उससे शॉर्टिंग आसानी से हट जाती है। अगर आपको कोई अच्छी पेस्ट नहीं मिल पा रही है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम आपको पेस्ट प्रोवाइड करा देंगे। अब ये आईसी लग चुकी है तो इसे भी चेक करेंगे। पैनल डिस्प्ले आ चुका है और अब इस कार्ड में जैसे साउंड का फॉल्ट था तो मैं थोड़ा थोड़ा साउंड भी आपको चेक करा रहा हूँ कि हमारा साउंड का फॉल्ट ओके हो गया है। तो ये आईसी हमारा साउंड के लिए खराब था। तो दोस्तों इस कार्ड को भी अब निकाल देते हैं और ये साउंड वाला आईसी भी इसके साथ रख देते हैं। अब बारी आएगी पिक्चर वाले कार्ड की। तो इसके अंदर अब वही तरीका अपना आईसी लगाने का इस्तेमाल करेंगे। पहले कार्ड की पिन साफ करेंगे जहाँ पे आईसी को लगाना है, और कोई शॉर्टिंग है तो वो भी चेक कर लें, जैसे हम इसमें करके आपको दिखा रहे हैं। और कितनी आसानी से देखो 2 आईसी लग चुकी हैं। और अब ये तीसरी आईसी, इसकी भी पिनें साफ करेंगे और इसे भी इसी तरीके से लगाएंगे। इस तरह प्रेस करके पिनें बिल्कुल सीधी कर लें और कहीं से ऊंची नीची हैं तो वो बराबर हो जाती हैं इस तरह प्रेस करने से। इस तरह आईसी को बिठा के और किसी भी उंगली की सहायता से उसको रोक लें, सिर्फ शोल्डर लगाने तक। उसके बाद तो आईसी अपने आप ही रुक जाती है। और इस तरह बड़ी सावधानी से शोल्डर उस पर करें। इस कार्ड में वीडियो के लिए डॉट डॉट बने आ रहे थे, इस वजह से इस पे आईसी चेंज किया गया। और आईसी लगने के बाद इसको भी चेक करेंगे। और देखिए मैं इसे चेक भी कर रहा हूँ। और वीडियो की ही वायर की इसमें ज़रूरत है कि वीडियो प्रॉब्लम थी। ये पैनल पे डिस्प्ले, और अब टीवी की तरफ देखते हैं। देखिए कोई भी डॉट अब इस पे नहीं आ रहा है। एक बार चैनल बदल के भी दिखा देता हूँ। ये देखिए बिल्कुल ओके, कोई डॉट का कोई निशान नहीं है। तो दोस्तों ये आईसी भी
ख़राब था, जिसकी वजह से वे डॉट वीडियो पे आ रही थी। तो दोस्तों तीनों कार्ड बिल्कुल कंटिन्यू एकदम ओके हो चुके हैं और कोई ज़्यादा समय भी नहीं लगा और बड़ी आसानी से तीनों आईसी हमारी चेंज हो गई। तो दोस्तों आप भी इसी तरीके से थोड़ी सावधानी बरतते हुए बड़े आराम से आईसी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कितनी आसानी से आईसी चेंज हो गई और कितनी आसानी से सभी तीनों कार्डों के फॉल्ट हमारे ओके हो गए। आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, जब इस तरह का फॉल्ट आप कोई निकालते हैं तो उसको अपने माइंड में बिठा लें कि इस फॉल्ट के लिए हमने इस तरह वर्क किया था या ये हमारा पार्ट्स हमारा चेंज हुआ था और ये फॉल्ट हमारा ओके हो गया। तो दोस्तों जो भाई गांव देहात के हैं, दूर दराज के इलाकों के रहने वाले हैं और वो वीडियो के माध्यम से काम सीख रहे हैं या काम कर रहे हैं या कुछ उनको रोजी रोटी का साधन इंक्रीज़ हो रहा है या जिस चीज़ का उनको पता नहीं था इलेक्ट्रॉनिक्स में रिपेयरिंग के सेटअप बॉक्स के बारे में, उनको कुछ ना कुछ हेल्प मिल रही है, तो उनसे मैं यही कहना चाहूँगा कि जो भी फॉल्ट आता है उसको ठीक तरह से याद करके रखें और अगर याद भी नहीं रख सकते तो आप उसको किसी कॉपी के अंदर लिख लें। लिखने से क्या होगा कि हमारी जो याद करने की क्षमता है वो ऑटोमेटिक ध्यान अपने आप उसमें आ जाता है। तो जब भी कभी ऐसा फॉल्ट पड़ेगा तो आपका ध्यान एकदम से कॉपी की तरफ जाएगा कि हमने ये चीज़ इसमें लिखी थी और आप कॉपी ना देखते हुए सीधा उसी फॉल्ट को अपने आप ही यादगारी के तौर पे चेंज करना शुरू कर देंगे उसी पार्ट्स के हिसाब से और वो आपका फॉल्ट ओके हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी इसके बारे में कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर करें। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल कर लें। तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।